हाय एवरीवन, माय नेम इज़ प्रणाली। आज हम सीखने वाले हैं ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम की थर्ड मेथड, वोगल्स अप्रॉक्सीमेशन मेथड। इसे पेनल्टीज मेथड भी बोलते हैं। इस मेथड को सॉल्व करने से पहले हमें ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम बैलेंस है या अनबैलेंस है ये चेक करना पड़ता है। वो कैसे करते हैं हम आपको पता ही होगा। आज हम इसे डायरेक्टली सॉल्व करेंगे। इसे पेनल्टीज मेथड बोलते हैं। क्यों पेनल्टीज मेथड बोलते हैं? इस कॉलम में या रो में जो दी हुई सबसे लेस वैल्यू है और नेक्स्ट लेस वैल्यू है, उन दोनों का जो डिफरेंस आता है उसे हम पेनल्टीज बोलते हैं। चलो हम इसे सॉल्व करेंगे। 2 1 2 minus 1 is 1। 1। इस कॉलम में कौन से दो लेस वैल्यू है? 3 और 0। इनका डिफरेंस क्या है? 3। नेक्स्ट 11 minus 6 is 5। नेक्स्ट 7 minus 1 6। अब हम रो में चेक करेंगे। 3 minus 2 is 1। नेक्स्ट 1 minus 0 1। नेक्स्ट 8 minus 5 3। ये जो आए इसे पेनल्टीज बोलते हैं। अब इस पेनल्टी में जो सबसे मैक्सिमम वैल्यू है उस कॉलम में या रो में हम फर्स्ट एलोकेशन करेंगे। तो हमारी सबसे मैक्सिमम पेनल्टीज कौन सी है? 6। अब 6 के कॉलम में जो लेस वैल्यू है उसे हम फर्स्ट एलोकेशन करेंगे। हमारा सप्लाई 1 और डिमांड है 2, विच इज लेस 1। 1 minus 1 0। 2 minus 1 1। यहाँ 0 आया है, मतलब हमारी ये रो कैंसिल हो गई। नेक्स्ट फिर से हम पेनल्टीज निकालेंगे। 5 minus 2 is 3। नेक्स्ट 8 minus 3 5। नेक्स्ट 15 minus 11 4। 9 minus 7 2। अब रो में ये सेम आएगी 1। ये तो हमारी कैंसिल हो गई। नेक्स्ट ये भी सेम आएगी 3। अब कौन सी मैक्सिमम पेनल्टीज है? 5। 5 के कॉलम में कौन सी लेस वैल्यू है? 3। और 6 और 5 में 5 minus 5 0 and 6 minus 5 1। यहाँ 0 आया है, मतलब कि ये रो हमारी कॉलम कैंसिल हो गया। नेक्स्ट 5 minus 2 3। ये तो कैंसिल हो गया। नेक्स्ट 4। नेक्स्ट 2। 7 minus 2 5। 9 minus 5 4। which is maximum?
5. सो 5 के रो में 2 इज़ मिनिमम, 7 और 1 इज़ मिनिमम, 1 minus 1 0 and 7 minus 1 6. यहाँ 0 आया है, मतलब कि ये कैंसल, which is remaining this row. 5 59. So 5 is less, 6 and 10, 6. 10 minus 6 is 4. 6 minus 6 0. ये कैंसल. नेक्स्ट 9. 4. 1 and 4 1. 1 minus 1 is 0 and 4 minus 1 is 3. 3 and 3. 3 minus 3 is 0 and 3 minus 3 is 0. हो गए हमारे सारे 0. अब हम इसकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट निकालेंगे. TC 2 into 1 plus 3 into 5 plus next 1 into 1 plus 5 into 6 plus 15 into 3. 15 into 3. Next 9 into 1. इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारा आंसर आता है 102. हो गया. थैंक्स फॉर वॉचिंग.